दोस्तों, इस काली बहन की शादी होने वाली थी, लेकिन लड़के वालों ने आते ही रिजेक्ट कर दिया। आज इस बेचारी को फिर से लड़के वाले देखने आ रहे हैं, इसीलिए लड़की ने गजब का दिमाग लगाया। इसके बाद लड़की ब्यूटी पार्लर आ गई और फिर ब्यूटिशियन मैडम को सब कुछ बताया कि कैसे लड़के वाले बार बार उसे रिजेक्ट कर देते हैं। इसलिए आप मुझ परी जैसा सुंदर बना दो जिससे वो लड़का मुझे पसंद कर ले और इस बार मेरी शादी सफल हो जाए। दोस्तों, आखिरी में ये काली बहन इतनी गजब की लगेगी कि क्या ही बताऊं। लेकिन उससे पहले आपके लिए सुबह से शाम तक अपनी जान कुर्बान करने वाली मां के लिए लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में लव यू मां जरूर लिखें।